चैनल। आज मैं आपको बताऊंगी दूसरों की नींद खराब करने वाले खर्राटों से कैसे मुक्ति पाया जाए। अगर देखा जाए तो खर्राटे कोई बड़ी बात नहीं होती। ये थकान या फिर नींद पूरी होने से भी हो सकते हैं, लेकिन खर्राटे आवश्यकता से अधिक आने लगे तो ये बीमारी का रूप धारण कर लेते हैं, जिसे स्लीपिंग एपीनिया कहते हैं। इस बीमारी में सोते समय इंसान को सांस लेने में रुकावट होती है, जिससे तेज आवाज खर्राटों के रूप में आती है। तो आइए जानते हैं उन घरेलू टिप्स के बारे में जिसे अपनाकर आप खर्राटों से छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो आप तक आते रहेंगे। 1 ग्लास पानी को गुनगुना कीजिए, उसमें 3 चम्मच दालचीनी मिलाकर इसे पी लीजिए। खर्राटों में राहत मिलेगी। रात में सोते समय पहले 1 कप दूध पी लीजिए, इससे भी खर्राटों में काफी राहत मिलती है। साइनस की समस्या है तो आपको खर्राटे आ सकते हैं, इसलिए साइनस की समस्या होने पर डॉक्टर से संपर्क अवश्य करें। अपना मोटापा कम करें, क्योंकि इससे भी खर्राटे बढ़ते वजन के कारण आ सकते हैं। इसलिए नियमित व्यायाम व एक्सरसाइज, योग तथा जिम द्वारा भी मोटापा कम कर सकते हैं। रात में सुपाच्य भोजन का सेवन करें, जिससे अच्छी नींद आएगी और खर्राटों की समस्या भी कम हो जाएगी। अगर आप रात में करवट लेके सोएंगे तो सांस लेने में दिक्कत नहीं होगी। सोते समय तकिया का प्रयोग करें ताकि सर आपका ऊपर रहे और सांस लेने में रुकावट नहीं होगी, जिससे खर्राटे कम आएंगे। गले की नियमित एक्सरसाइज भी जरूरी है। खर्राटों से निजात पाने के लिए नाक की हड्डी बढ़ने की समस्या हो तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं, इससे भी खर्राटे आते हैं। प्रेगनेंसी में खर्राटे आना आम बात है, लेकिन करवट लेके सोने से इससे बचा जा सकता है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ इन उपायों से आप खर्राटों से छुटकारा पा सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो आप तक आते रहेंगे। धन्यवाद।